Hey guys, अस्सलाम वालेकुम. Here I am with a new video with a new topic, that is why do we sneeze. हम छींकते क्यों हैं. लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें जिससे आप वीडियो सुनना चाहते हैं, वीडियो देखना चाहते हैं. बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो भी अपकमिंग वीडियो हो या जो भी वीडियो पोस्ट हो वो आप तक पहुंच जाए. ओके, नाउ लेट्स स्टार्ट आवर वीडियो. दैट व्हाई डू वी स्नीज. कोई भी पॉलन, डर्ट पार्टिकल, डस्ट पार्टिकल जब हमारे नोज या थ्रोट में जाता है तो हम स्नीज करते हैं, ठीक है, हम छींकते हैं. अब ऐसा क्यों होता है? जब भी कोई डर्ट पार्टिकल, डस्ट पार्टिकल, एलर्जन, कोई पॉलन हमारे नोज या थ्रोट में जाते हैं, साथ ही ये जाते हैं तो सिग्नल सेंड हो जाता है ब्रेन के एक पार्ट को जिसका आप स्नीजिंग सेंटर कहते हैं. स्नीजिंग सेंटर जो है हमारे बॉडी पार्ट्स को कलेक्टिवली एक फंक्शन परफॉर्म करने में लगा देता है. वो कौन से बॉडी पार्ट्स हैं? स्नीजिंग, जैसे स्नीजिंग सेंटर में सिग्नल सेंड होता है, स्नीजिंग सेंटर मैसेज सेंड करता है टू दी अदर बॉडी पार्ट्स लाइक एब्डोमिनल, डायफ्राम, वोकल कॉर्ड्स और आपके जो थ्रोट के बैक मसल्स होते हैं उनको. ये कलेक्टिवली एक फंक्शन परफॉर्म करते हैं, दैट इज द स्नीज. साथ ही आपको क्या होता है, जैसे डर्ट पार्टिकल गया यू स्नीज. ये क्या होता है कि स्नीज करने से जो भी आपको जो भी डर्ट पार्टिकल होता है वो बाहर आ जाता है थ्रू दी नेजल पैसेजेस और थ्रू दी थ्रोट, जो भी आपके थ्रोट में पार्टिकल्स जाते हैं. और सीरियसली इट्स अ ब्लेसिंग. अगर इस तरह ना हो तो हमारे डर्ट पार्टिकल और डस्ट पार्टिकल्स जो हैं वो अंदर ही रह के बहुत से, क्योंकि बिकॉज बहुत से वायरसेस भी होते हैं, एलर्जी कर सकते हैं, एलर्जी कॉज कर सकते हैं और कॉमन कॉजेज भी होते हैं स्नीजिंग के, जो कि अभी आपको मैंने बताया. एलर्जी, बहुत से ऐसे होते हैं जिनको एलर्जी होती है, परफ्यूम लगाया, साथ ही उनको कोई ना कोई पार्टिकल ऐसा होता है अंदर चला जाता है, दे स्नीज. जब वो स्नीज करते हैं तो वो जो पार्टिकल अंदर गया है, एलर्जिक पार्टिकल, वो बाहर आ जाता है. सो इट्स सीरियसली अ ब्लेसिंग फॉर अस एंड इट इज ऑब्वियसली इट्स वाइटल टू योर इम्यून हेल्थ. लाइक दी आईफी यू लुक, किस तरह से डस्ट पार्टिकल्स जो होते हैं वो बाहर आते हैं. और अब बहुत बार ऐसे भी होता है, एक क्वेश्चन राइज होता है कि हमें मल्टीपल टाइम स्नीजेस क्यों होती हैं. वन टाइम में क्यों नहीं, मतलब ऐसा होता है कि वन टाइम में डर्ट पार्टिकल जो है वो बाहर नहीं निकलता नेजल पैसेजेस से. बहुत पावरफुल जब डर्ट पार्टिकल होता है तो हमें एब्रप्टली स्नीजेस होती हैं, 2 से 3 और 3 से 4 हम लोग छींकते हैं. इस तरह एक और क्वेश्चन राइज होता है कि हम लोग स्नीज होल्ड कर सकते हैं या स्नीज को होल्ड करना, कंट्रोल करना, क्या ये सही है? तो ये बिल्कुल भी सही नहीं है. इट्स सीरियसली अ बैड हैबिट. अक्सर पब्लिक में मतलब शाइनेस की वजह से आप नहीं स्नीज करते, तो वो गलत है, इसलिए कि हाई प्रेशर डेवलप हो जाता है नेजल पैसेजेस में. जैसे ही नेजल पैसेजेस में हाई प्रेशर डेवलप होता है तो आपके मसल्स जो हैं वो रप्चर होने, ईयर ड्रम्स और आईज, इनके मसल्स रप्चर होने का खतरा होता है. सो डोंट होल्ड योर स्नीज. और जब भी आप बैठे हुए हैं, गैदरिंग में हैं, सो मस्ट यू होल्ड द टिश्यू. यू हैव टिश्यू इन योर हैंड्स ताकि आपको भी मसला ना हो और जो आपके साथ बैठे हैं उनको भी मसला ना हो. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो. अगर आपको कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है, सो यू कैन कमेंट इन द कमेंट बॉक्स. अदरवाइज मैंने आपको बता दिया है कि स्नीजिंग क्यों होती है. थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग द वीडियो. अल्लाह हाफ़िज़.